जय माता दी। आज मैं आप लोगों को खांसी का बहुत ही बेजोड़ दवा बताने वाली हूँ जिससे खांसी झट से गायब हो जाएगा, चाहे वो बड़े का हो चाहे बच्चों का। सर्दी के मौसम में थोड़ा बहुत सर्दी खांसी लगी रहती है। बेबी को हो गया है मेरे खांसी, तो मैंने यहाँ पे ताज़े ताज़े तुलसी जी के पत्ते ले लिए। जितना ये पूजा के काम आता है उससे कहीं ज़्यादा ये औषधि के काम आता है। ये बच्चों को ही नहीं बल्कि बड़ों को भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो इसको क्या करना है, अच्छे से कूट लेना है, अच्छे से क्रश कर लेना है। उसके बाद से इसको एक कॉटन के कपड़े की हेल्प से छान लेनी है, क्योंकि बेबी को पिलाना है तो इसमें ज़रा सा भी पत्ती नहीं आना चाहिए। और ये थोड़ा ठंडा होता है तो थोड़ा सा इसको गुनगुना कर लेंगे। उसके बाद से बेबी को देंगे 3 दिन 3 खुराक देना है, मतलब सुबह शाम दोपहर, और झट से खांसी हो जाएगी गायब।